एक मर्तबा मक्का में एक बूत में से आवाज आने लगी और वो कहने लगा, लोगों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल नहीं हैं, उनकी तस्दीक मत करना। नऊजुबिल्लाह, जिसके घर में ये बूत था उसका नाम वलीद था। वलीद बड़ा खुश हुआ और सब लोगों को अगले दिन इकट्ठा किया और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बुलाया। लेकिन जैसे ही हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो बूत में से हरकत पैदा हुई और आवाज आई, ए मक्का वालों, तुम यह बात खूब जान लो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। इनकी हर एक बात सच्ची है। तुम और तुम्हारे बुत झूठे हैं। अगर तुम इस सच्चे रसूल पर ईमान न लाओगे तो जहन्नम की आग में जाओगे और सच्चे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी अख्तियार कर लो। यह सब सुनकर वलीद अपने बूत को जमीन पर फेंक दिया। बाद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक जिन आया और कहने लगा, या रसूलुल्लाह, मैं आपका गुलाम जिन। कल एक काफिर जिन इस बूत में घुसकर यह सब कह रहा था जिसे मैंने कत्ल कर दिया और आज जो कुछ कहा मैंने ही कहा था।